समझना है वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन. मैं खुद क्वेश्चन कर रही हूँ, फिर उसके बाद आप बता दो. ये कौन है? शी गेट्स 5 आर 6, ओके. और ये क्यूब है? शी गेट्स 1, 2, 3, 4, ओके. नाउ अब देखना प्रोबेबिलिटी ऑफ ई वन क्या होगा. 5 आर 6 मतलब 2 out of 6, दैट इज इक्वल टू 1/3. Probability of E2, so that is equal to 4 out of 6, that is equal to 2/3. Okay, fine. Now, common event kya hai bete? Vaha pe very clear hai. Haan, bolo common event ke pehle. One egg. One egg come. Ek head aana chahiye. One egg. Yeah, ek head aana chahiye. Lekin, kab hai? Sabse pehle sample space derive kar rahi hoon. Aapko sample space derive karoge, easily you can get answer. S1 hai. When she gets 5 or 6, toss a coin 3 times. Very clear दे रखा है बेटे. So सबसे पहले सबल स्पेस बना लो S1, that is triple H, and then HHT, and then HTT, and then HTH, and then TTT, and then TTH, and then THH, and then THT. Okay, fine. Now, अब yes to way, when she gets, very clear होना चाहिए, clarity होना चाहिए question में. When she gets 1, 2, 3, 4, toss a coin once. So, इसका मतलब S2 equal to either head होगा, नहीं है तो tail होगा. Either head होगा, नहीं है तो tail होगा. अब इधर देखो S1 ये रहा, S2 ये रहा. So now common event express करते हैं. ये event, she gets ये head, एक head. She gets ये head, when coin is tossed either 3 times or single time. When a coin is tossed. Tossed मतलब वो 3 times मतलब when E1 and E2 occur. Understood. So E by E1 का मतलब क्या होता है बेटे? E by E1 का मतलब समझा रही हूँ. When she gets 5, 6, she toss a coin 3 times, getting a head. Once again, when she gets 5 or 6, she toss a coin 3 times, getting a head. इसका मतलब ये होता है बेटे. So that is equal to, अब देखो इसमें एक head आना चाहिए. So ये रहा पहला possibility, दूसरा possibility, तीसरा possibility, 3 out of 8. Probability of E by E2. E by E2 का मतलब क्या है? Coin को एक बार throw किया, उनके पास head आना चाहिए 1/2. बेटे यहाँ तक समझ आया बच्चे? Say yes. Now what they are asking? Probability of, उनके पास head तो आ चुका है. E2 by E. Yes, exactly. So probability of E2 by, they are asking E. That is equal to probability of E2. E to probability of E by E2. Every time you should write down the formula, then do it. Probability of E1 into probability of E by E1, and then plus probability of E2 into probability of E by E2. Clear to you? So, aapka do event tha, humne express kar diya. Bade next question koi aur padho bache. Question number 11. Padho bate. A manufacturer has 3 machines operator, okay. A, B and C. Mm. The first operator A produces 1% effective item, whereas the other 2 operators B and C produces 5% 7% effective items respectively. Okay. A is on the job for 50% of the time. Okay. B is on the job for 30% of the time. Okay. And C is on the job for 20% of the time. Okay. A defective item is produced. What is the probability that it was produced by A? Okay. Yeah. Defective item is produced. Okay. So, आपको question समझ आया बेटे? What is E1? What is E2? What is E3? What is E? Can you say? Ma'am, defective items produced by A. E2 defective items produced. एक मिनट. क्या डिफेक्टिव आइटम ही प्रोड्यूस करेंगे? ऐसा कुछ है? आप कॉमर्स स्टूडेंट है बेटे. नहीं मैम,
बच्चे क्वेश्चन में ट्विस्टिंग आता है, ऐसा नहीं आपको सीधे डायरेक्ट आपको दे दिया क्वेश्चन उठा के, क्वेश्चन में ट्विस्टिंग होता है उसको आपको समझने पड़ेगा। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, गलती करके पूरा 6 मार्क्स हो जाएगा खत्म। जब डिफेक्टिव की आपको बोलने में से ही समझ आना चाहिए बेटे, एक डिफेक्टिव की बात तब कर सकते हैं जब आइटम को प्रोड्यूस किया होगा, तभी तो बोल रहा है ये इज ऑन द जॉब, वो प्रोड्यूस कर रहे हैं 50%, बी इज ऑन द जॉब, वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, तभी तो डिफेक्टिव की बात करेंगे। सो E1, A is on the job. A is on the job. Or E2, B is on the job. Or E3, C is on the job. Okay, probability of E1, क्या दे रखा है बेटे? 50%. 50/100. Probability of E2. 30%. हाँ ठीक है। और E3 20%। सो 20/100। अब कॉमन इवेंट क्या होगा बेटे? आइटम फाउंड टू बी डिफेक्टिव। यस, अब आएगा आइटम फाउंड टू बी डिफेक्टिव व्हेन आइटम प्रोड्यूस्ड। अंडरस्टूड बेटे? दैट्स अंडरस्टूड। डिफेक्टिव E/E1। आप बोलो बेटे मशीन ए से मतलब जॉब ए में जो कितने का प्रोड्यूस किया डिफेक्टिव कितने कितने हैं? 1%। यस 1/100। E/E2 बोलो बेटे 5%। यस E/E3 7% 7% 7/100। आप बोलो बेटे क्या पूछ रहे हैं? आइटम तो पक्का डिफेक्टिव हो चुका होगा, वो कहां से? E1. So that is equal to formula everybody knows. Now start write बेटे, थोड़ा fast लिखो। बस formula तक मैं लिख रही हूँ, उसके नीचे space छोड़ दो, उसके बाद आप continue करो। थोड़ा fast लिखो बच्चे।
बेटे डन यस मैम यस बेटे Now next let you read बेटे question कोई और पढ़ लो बच्चे question number 12 most important है बेटे हाँ पढ़ो बेटे card from a pack of 52 cards is lost from the remaining cards of the pack two cards are drawn and are found to be both diamonds find the probability of the lost card being a diamond समझ आए क्वेश्चन कुछ बेटे क्वेश्चन में क्या बोल रही है एक कार्ड लॉस्ट हो रहा है ठीक है वो डायमंड डायमंड से लॉस्ट हो रहा है सो क्वेश्चन दोबारा पढ़ो बच्चे क्वेश्चन दोबारा पढ़ो बेटे दोबारा पढ़ो अ कार्ड फ्रॉम अ पैक ऑफ 52 कार्ड इज लॉस्ट ओके 52 कार्ड में से कोई एक कार्ड लॉस्ट हो रहा है बेटे ठीक है ना आगे पढ़ो From the remaining cards of the pack, two cards are drawn and are found to be both diamonds. ठीक है. Find the probability of the lost card being a diamond. हाँ, सबसे पहले एक कार्ड लॉस्ट हो रहा है उसके बाद दो कार्ड निकाल रहे हैं वो दोनों का दोनों डायमंड होगा आप प्रोबेबिलिटी निकालो जो लास्ट कार्ड है वो डायमंड की प्रोबेबिलिटी निकालो यही है ना क्वेश्चन सो व्हाट इज कैन यू से व्हाट इज ई वन व्हाट इज ई टू बेटे वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चे इवन फर्स्ट कार्ड ड्रॉन ए टू सेकंड कार्ड ड्रॉन हैं क्यों बेटा जी बेटे क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं बेटे एक कार्ड पहले लॉस्ट हो रहा है उसके बाद दो कार्ड निकाल रहे हैं वो दोनों को दोनों क्या होना चाहिए डायमंड होना चाहिए अब दोनों निकाल दिए हमने डायमंड वो कब प्रोबेबिलिटी निकालोगे डायमंड कार्ड लॉस्ट होने के बाद प्रोबेबिलिटी निकालो जो लास्ट हुआ ना बिगनिंग में वो डायमंड होना चाहिए इसका मतलब यही है ना इधर देखो इवन है ये कार्ड लास्ट फ्रॉम डायमंड शॉर्ट वे में जा रहे हैं बेटे इसको चार तरीके से जा सकते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट पैटर्न बताती हूँ आपको पहले ये खत्म कर लेते ये कार्ड लास्ट फ्रॉम डायमंड एंड ईच वे कार्ड लास्ट फ्रॉम अदर सूट्स other suits मतलब non diamond understood okay probability of E1 कितने diamond है बेटे diamond कितने हैं हमारे पास 1/3 क्यों बेटे क्यों बेटे जी क्यों 13 क्या diamond अलग निकाल के रखे हुए हो मैं 1/13 बस हर बार ये mistake कर रहे हो बेटे be alert 13/52 once you have done आपको paper में correct करने वाले कोई है नहीं Try to understand probability always favor upon total. So PE1 13 out of 52 and PE2 कितने हो गए बेटे? Non-diamond कितने हैं? 39 आपके पास. Out of क्या होगा? 52. क्योंकि card lost from other suits मतलब बाकी 39 अंदर उसमें से कोई एक lost हो रहा है. अब ये event देखना बेटे statement देखना. टू कार्ड्स आर मोर देन वन हो गया कॉम्बिनेशन में जाना है माइंड इट टू कार्ड्स आर ड्रॉन फाउंड टू बी डायमंड when a diamond card lost I'm not saying diamond card lost बेटे कोई भी एक कार्ड लॉस्ट हो रहा है वो एंड में जाऊंगी डायमंड में जाऊंगी When a card lost, understood? Try to understand. दो कार्ड निकाल रही हूँ. दोनों का दोनों डायमंड होना चाहिए. When a card lost, either वो डायमंड से लॉस्ट हो सकता है, non-diamond से लॉस्ट हो सकता है. क्वेश्चन को एंड में कनेक्ट करूँगी. Probability of E by E1. बेटे, can you say what is probability of E by E1? E by E1 का मतलब क्या है? एक कार्ड लॉस्ट हुआ डायमंड से, उसके बाद दो कार्ड निकाल रही हूँ. वो दोनों को दोनों क्या होना चाहिए डायमंड होना चाहिए वंस अगेन एक कार्ड लॉस्ट हुआ डायमंड से उसके बाद दो कार्ड निकाला वो दोनों को दोनों क्या होगा डायमंड होगा क्या प्रोबेबिलिटी आएगा बच्चे
बेटे दो कार्ड निकालनी है अट्टे टाइम पे, अट्टे एक निकाला कंफर्म किया बाहर रखो, देन दूसरा निकाला कंफर्म किया बाहर रखो, तब इवेंट खत्म होता है। सो दो निकालना है, व्हेन यू आर ड्रॉइंग टू देन कॉम्बिनेशन में जाओ। 12C2 अपॉन क्या हो जाएगा 51C2। बेटे समझ आए बच्चे ये? E2 का मतलब क्या है? E2 का हमने एक कार्ड लास्ट हुआ, माइंडेड बेटे बात को समझ लेना, एक कार्ड लास्ट हुआ नॉन डायमंड से, मतलब बाकी सूट से, लेकिन निकाल काउंट सा रही हूँ बेटे, डायमंड निकाल रही हूँ। तो इधर देख, ये इवेंट है, टू कार्ड्स आर ड्रॉन फॉर्म टू बी डायमंड व्हेन ए कार्ड लास्ट फ्रॉम नॉन डायमंड, क्या प्रॉब्लिटी आएगा बेटे? 13C2 upon 51 C2 निकालना हमें, दो डायमंड निकालना है। सो 13C2 upon 52 C2 वेल डन। Now, अब कैलकुलेशन देखो, अब मैं कनेक्ट कर रही हूँ, उन्होंने पूछा है दो कार्ड से निकाल दिया, वो डायमंड पता चल गया, ये इवेंट अकर हो गया, वो डायमंड लॉस्ट होने के बाद, मतलब पूछ रही बेटे ये वन बाई ई। आई होप सो सभी को क्वेश्चन समझ आए बेटे, बेटे समझ आए? Yes, madam, probability of E by even, फिर से बता दो। E by even का मतलब क्या है? यहाँ पे मैं यहाँ कोरिलेट करके बता रही, यहाँ नहीं बता रही, यहाँ देखो बेटे, E1 का मतलब क्या था? एक कार्ड लास्ट हुआ कहां से? डायमंड से। और ये इवेंट क्या था? दो कार्ड निकाल रहे हैं और वो दोनों को दोनों डायमंड होना चाहिए, व्हेन ए कार्ड लास्ट, जो लास्ट कार्ड है वो डायमंड है, यही तो इवन है। सो डायमंड से एक लॉस्ट हो चुका है, 13 में से एक निकल गया बेटे, बाकी 12 है आपके पास, 12 में से दो कार्ड निकालना है क्योंकि वो दोनों डायमंड होना चाहिए। सो हमारा फेवरेबल आउटकम्स वहां पे 12 है, 12 में से कोई भी दो निकालो, तभी तो लिखा 12C2 upon 51C2। बेटे समझ आए? yes, इसका मतलब समझ आ रहे बेटे? एक कार्ड लास्ट हुआ नॉन डायमंड से, लेकिन ये इवेंट क्या था बेटे? दोनों को दोनों डायमंड होना चाहिए, जो दो निकाल रहे वो दोनों को दोनों डायमंड, लास्ट तो दूसरा से हुआ, मतलब 51 है बेटे, 51 से एक कार्ड तो लास्ट हुआ वो नॉन डायमंड से, लेकिन हमें निकालना है डायमंड से, डायमंड तो 13 की 13 ही है, ये तो कोई और से लॉस्ट हुआ ना, बात समझ आ गई अच्छी तरह? यस यस। सो प्रोबेबिलिटी ऑफ, मैं कैलकुलेशन पूरा इसमें कर रही हूँ क्योंकि आपको सिंपल तरीका से कैलकुलेशन करना आना चाहिए, सो इसलिए मैं इसको कंप्लीट कर देती हूँ। प्रोबेबिलिटी ऑफ ई बाई ई टू, अब दैट इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी ऑफ ई वन, आपके पास प्रोबेबिलिटी ऑफ ई वन क्या था बेटे? 13/52 बेटे इसमें ये जो 52 और 51 C2 सब कैंसिल हो जाएगा और 13 भी कैंसिल हो जाएगा, देखना 13 ये बड़ा 13 39 को 3 × 13 सब में 13 भी कैंसिल होगा, सिर्फ रहेगा आपके पास 12C2 upon, यहाँ पे रह जाएगा एक 12C2 और यहाँ पे 3 × 13 कैंसिल हो गया, एक 3 रह गया और 13C2 में सिर्फ 13C2 रह गया, C2 में भी 1 × 2 करते हैं वो कैंसिल हो जाता है, सो इसको हम 12 × 11 द होल अपॉन, ये हो जाएगा 12 × 11 और 3 × 13 × 12 हो जाएगा, सो दैट इज इक्वल टू 12 सब में कैंसिल होगा, सो 11 अपॉन क्या हो जाएगा 11 + 13। इसी तरह सिंपल वे में कैलकुलेशन करोगे बेटे, खींचना नहीं कैलकुलेशन को, समझ आए बेटे? बोलो मैम, कैलकुलेशन बोलो बेटे। 13 कोई भी 13 में से कोई एक अंडरस्टूड है बेटे, 13C1 upon 52 C1 एक लास्ट हो रहा है, फेवरेबल हमारा 13 है, 13/52 का मतलब 13/52 का मतलब अंडरस्टूड है 13C1 upon 52C1, समझ आ रहे? यस मैम। यस,
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ो बेटे, क्वेश्चन नंबर 13 पढ़ो बच्चे, कोई भी और पढ़ो पढ़ो बेटे पढ़ो, बहुत अच्छे से आप लोग फिर भी रिस्पॉन्स दे रहे हो, अच्छा आंसर दे रहे हो, अच्छा लग रहा है। सो क्वेश्चन नंबर 13 पढ़ो बेटे, कोई भी पढ़ ले बच्चे। Probability that A speaks truth is 4/5. Okay. A coin is tossed. A reports that a head appears. The probability that actually there was head is. बेटा ये क्वेश्चन देखने में ऐसा लग रहा है ना, ये बोर्ड का रिपीटेड क्वेश्चन है, वो भी 6 मार्क क्वेश्चन। ठीक है, आपको क्वेश्चन में कुछ समझ आया है? ये E1 क्या है, E2 क्या है, E क्या है, कुछ समझ आया बेटे? क्वेश्चन में समझा रही हूँ, फिर आपको बता देना क्या कर रही है। ये एक कॉइन को टॉस कर रहे हैं, कॉइन को टॉस करते हैं, इधर हेड मिलेगा टेल मिलेगा, हमारा फेवर कौन सा हेड है। हेड मिलेगा सच झूठ बोलने की, ये स्पीक्स ट्रूथ। अब जो जैसे गेम खेलते हैं, सो कॉइन को टॉस कर लिया, मेरे पास हेड आ गया, यस। कितनी बार भी कॉइन टॉस किया तो 4 times मैंने कॉइन टॉस किया, वो 3 out of 4 times मैंने सच बोला है। और लेकिन मेरे पास टेल आया लेकिन 1/4, मतलब मैंने बोला हाँ हेड आया लेकिन नहीं था, झूठ भी बोला है। सो कॉमन इवेंट क्या हो गया आपके पास, सच झूठ, सच बोलना। वो तो अपनी मेरी तरफ से, मैं तो आपको सच बोल रही, मतलब वो तो झूठ है, मेरी तरफ से झूठ है ना, लेकिन आपके लिए वो ही सच है जो मैं बोल रही हूँ। हाँ हेड आ गया, हर बार यही बोलती हूँ हेड आ गया। सो कॉमन इवेंट हेड आना है, मतलब सच झूठ बोलना है, सच बोलना है। और मिलना कौन सा है, हेड और टेल मिलना है। अभी आप थोड़ा इसको ठीक से सुन लेना बेटा, E1 है ए गेट्स हेड, उसके बाद आप अपना डाउट हो तो पूछ लेना। E2 है ए गेट्स टेल, प्रॉपर्टी ऑफ E1, ये 6 मार्क क्वेश्चन है बेटे, देखने में ऐसा लगता है ना 1/2, प्रॉपर्टी ऑफ E2 है 1/2। ठीक है ना, अब ये इवेंट है ए स्पीक्स ट्रूथ, ए स्पीक्स, कॉमन इवेंट है ये। जैसे लेबोरेटरी ने अपनी तरफ से पॉजिटिव रिजल्ट दिया ना, हेल्दी पर्सन का भी ऐसा क्वेश्चन है। ए स्पीक्स ट्रूथ, E/E1 का मतलब क्या होता है, E/E1 का मतलब उन्होंने सच बोला है जब हेड मिला है, एक्चुअल हेड मिला है। सो वहां पे सच बोला है, इवेंट दे रखा 4 out of 5। E/E2 नहीं दिया है, मतलब उनको टेल मिला है लेकिन अपनी तरफ से तो वो बंदा सच बोल रहा है, हाँ हेड मिला है। So that is equal to 1 - 4/5, that is equal to क्या आ जाएगा 1/5। Given नहीं है तो आप निकालोगे। अब उन्होंने क्या बोला है, तो उसने सच तो बोल दिया, मतलब वो actual head मिलने के बाद probability निकालो। बेटे समझ आ रहा है बेटे? Yes, yes, no doubt करो बेटे, calculation आप लोग करोगे, formula लिखे छोड़ देती हूँ, start right and then दो example करूँगी, that is enough। उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट करूंगी, मैंने बोला ना मैक्सिमम नेक्स्ट वीक वेडनेसडे तक कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगी, देन आई विल स्टार्ट प्रैक्टिकल। अभी अभी बेटे मैसेज या आया, प्रैक्टिकल तो होगा, बोर्ड प्रैक्टिकल, ठीक है, आफ्टर स्कूल रीओपनिंग, इसका मतलब मे बी जनवरी में स्कूल रीओपन होने की चांसेस है। अभी अभी सीएम सर का मैसेज है इसमें, एग्जामिनेशन कंट्रोलर का, प्रैक्टिकल विल बी हेल्ड आफ्टर स्कूल रीओपन, और पेपर यूजुअल होगा बेटे। सो सभी बहुत ध्यान से मैं पढ़ भी रही हूँ। प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन विल बी कंडक्टेड आफ्टर द स्कूल रीओपन, टाइप ऑफ क्वेश्चन पेपर विल बी सेम एज द सैम्पल पेपर सप्लाइड बाय द बोर्ड, ओनली द सर्कुलर पोस्टेड इन द CBSE वेबसाइट आर टू बी कंसिडर्ड ऑथेंटिक, बाकी कोई मत मानना आप। नंबर ऑफ सेंटर्स वो आपका जरूरत ही नहीं है। डेट शीट ऑफ बोर्ड एग्जामिनेशन विल बी पब्लिश्ड लेटर, नो सर्कुलर हैज बीन इश्यूड बाय द बोर्ड टू द इफेक्ट दैट प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन विल बी कंडक्टेड इन, कोई ऐसा कोई सर्कुलर नहीं आया, एग्जाम प्रैक्टिकल एग्जाम विल बी हेल्ड आफ्टर स्कूल रीओपन, इतना उन्होंने बताया। सो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन विल बी हेल्ड इन स्कूल लैब्स एज यूजुअल, और डेट ऑफ एग्जामिनेशन विल बी डिक्लेयर्ड ओनली इन द कंसल्टेशन विद द स्टेक होल्डर्स एंड सफिशियंट टाइम फॉर प्रिपरेशन विल बी गिवन, 3 sets ऑफ क्वेश्चन पेपर्स विद द सेम डिफिकल्टी लेवल विल बी सप्लाइड, इन केस एनी सेट इज फाउंड टू बी हायर डिफिकल्टी लेवल मॉडरेशन विल बी कंसिडर्ड,
grade 10 marking scheme, that is 80 plus 20 will be remain same. Co-colastic areas can be assessed by school. New software is coming with login ID to school. वो आपका जरूरत ही नहीं है. Exam centers also will have separate login ID. Art integration activities, that's I told you बेटे. Art integration activities will not be liberalized. Will not be liberalized. But the report pro forma will remain available in the CBSE website till the exams are over. Teachers and children will love the art integrated learning if it is practiced in school. 12 students only will be seated in exam room for board examination, ensuring all COVID protocol. External examiner will be available for practical examination. Digital signature will not be no plan to further reduce the syllabus for theory or practical examination. जो उन्होंने 30% reduce किया वही है. So circular on position grading will be released soon by the board. बच्चे सभी को clear हुआ circular? Yes ma'am. Yes. मैं अभी post भी कर रही हूँ आप लोगों के group में. So practical exam होगा 100%. Whatever your teachers are saying, you have to follow it. Clear? Write down, buddy. Write down. Fast write down. हो गया बेटे? यस मैम. यस. चलो अब एक दो एग्जांपल बेटे वो भी डिस्कस कर लेते हैं हम, ठीक है ना? अरे यार बहुत अच्छी तरह समझो. प्रोबेबिलिटी अगेन अगेन आई एम सेइंग दिस इजीएस्ट टू टॉपिक. एक बार आपको समझ आ गया ना, देन प्रैक्टिस का भी जरूरत ही नहीं पड़ती है बेटे. ये टॉपिक इज लाइक दैट. बाकी टॉपिक यू हैव टू रिमेंबर फॉर्मूले, यू हैव टू अंडरस्टैंड. यहाँ पे जस्ट अंडरस्टैंडिंग से काम चल जाएगा. नाउ एनी हाउ बेटे, अब आ जाओ कुछ एग्जाम्पल क्वेश्चन. दो एग्जाम्पल मैं डिस्कस कर लेती हूँ. आ जाओ बेटे पेज नंबर 550 बेटे. एग्जाम्पल 15 आई एम डूइंग. एग्जाम्पल 16 इज होमवर्क. प्लीज नो डाउन, क्योंकि एक क्वेश्चन जबरदस्ती आना है बेस सीरम से, दैट्स कीप इन आवर माइंड, वो भी एनसीईआरटी से. सो क्वेश्चन नंबर 16 इज होमवर्क. क्वेश्चन नंबर 17 इज होमवर्क. 18 आई एम डूइंग. क्वेश्चन नंबर 19 इज अ होमवर्क. क्वेश्चन नंबर 20 अनदर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 21 भी मैं डिस्कस कर लेती हूँ बेटे. अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 15, एग्जाम्पल 15 बेटे. एग्जाम्पल 15 पढ़ो बेटे. बेटे पढ़ो एग्जाम्पल 15. A person has undertaken a construction job. Yes. The probabilities are 0.65 that there will be strike, 0.80 that the construction job will be completed on time if there is no strike, and 0.32 the construction job will be completed on time if there is a strike. Determine the probability that the construction job will be completed on time. आपको देखो बेटे, बुक में आंसर देखोगे ना, नहीं समझ आएगा बच्चे. किसी तरह मैं समझा रही हूँ उसी तरह आपको नहीं मिलेगा, तो बी अलर्ट. आप बोलो व्हाट इज ई वन, व्हाट इज ई टू, व्हाट इज ई, कैन यू से? क्वेश्चन में समझाओ बेटे, एक कंस्ट्रक्शन जॉब को कंप्लीट करना है, उसी टाइम स्ट्राइक हो रहा है. इन केस स्ट्राइक होगा तो स्ट्राइक हो रहा है तब कंप्लीशन जॉब कितने परसेंट हो रहा है. स्ट्राइक नहीं होगा तभी भी जॉब कंप्लीट करना है कितने दिन में. सो कॉमन इवेंट क्या है, जॉब विल बी कंस्ट्रक्शन जॉब विल बी कंप्लीटेड इफ देयर इज स्ट्राइक आर नो स्ट्राइक. सो व्हाट इज ई वन, व्हाट इज ई टू बेटे? ई वन इज
quantitative. Even strike. Ah, yes, there is a strike. There is strike. Okay, E2, there is no strike. So question please, आप ये मत सोचना बेटे example book में direct मत देखो, समझो. So what is probability of E1? बेटे strike होने की probability क्या दे रखा है बेटे? 0.80. Clear? पक्का? 0.65. Six, the probability are 0.65 that there will be strike. बेटे very clear दे रखा है बेटे 0.65. And probability of E2 नहीं दिया, no strike का 1 minus 0.65, that is equal to 0.35. अब probability E event है, E event क्या होगा बेटे? Construction job क्या? Completed on time. Yeah, will be completed on time. Completed on time. On time understood है? If there is a strike or no strike. E by E1 का मतलब क्या बेटे? स्ट्राइक था, जॉब कंप्लीट हुआ. कितने परसेंट दे रखा है? परसेंट नहीं, समथिंग गिवन. 0.32. हां बेटे 0.32. पक्का है ना? सही बोल रहे हो ना? यस मैम. हां, कंस्ट्रक्शन जॉब, इफ देयर इज अ स्ट्राइक, कंस्ट्रक्शन जॉब विल बी कंप्लीटेड, शी इज सेइंग 0.32. मैंने नहीं पढ़ा बेटे. E by E2 का मतलब if E2 there is no strike, construction job complete हुआ, I think 0.80. Am I right? Yes. Okay, fine. अब क्या पूछे? Last sentence दोबारा पढ़ लेना बेटे. Last sentence दोबारा पढ़. Determine the probability. Determine the probability that the construction job will be completed on time. क्या पूछ रहे हैं? Can you identify? अच्छा, first question भी तो रह गया. हाँ. Can you tell what they are asking? Find the probability construction job will be completed. यही पूछ रहे हैं ना? Construction job complete होना चाहिए. उनका ये मतलब नहीं है strike होने के बाद निकाल, strike ना होने के बाद नहीं. Find the probability construction job will be completed. बेटे construction job will be completed कौन सा event लिया हमने? हाँ बेटे. So, क्या पूछ रहे हैं बेटे? They are asking law of total probability, mind it. Law of total probability, पहला question है बेटे आपके पास, law of total probability. So, probability of E equal to, formula you know, probability of E into probability of E by E1 or plus probability of E into E by E1, probability of E2 into probability of E by E2. बेटे question का language समझ आए बच्चे? यस बेटे, यस यही आप बेटे क्वेश्चन मुझे आता है, फॉर्मूला मुझे आता है, कॉन्सेप्ट मुझे आता है, सोच के क्वेश्चन को नहीं पढ़ना, क्वेश्चन को बहुत समझना है आपको, ये बात को ध्यान रखना. और बोर्ड में हिंदी में भी देते हैं क्वेश्चन नीचे, इन केस आप हिंदी में भी पढ़ के देखो, ऐसा नहीं जल्दीबाजी नहीं करना, 6 मार्क्स 1.2% मिस नहीं करनी है. सो क्वेश्चन को समझना है, आगे बढ़ना है. सो इसके बाद आपको करना आता है क्वेश्चन, वो आप करोगे. अब आ जाओ बेटे, एक एग्जांपल, एक और क्वेश्चन करना है. क्वेश्चन नंबर 1 में आई फॉरगेट दैट आई विल डू आफ्टर कंप्लीटिंग दिस एग्जांपल. एग्जांपल 18 पढ़ो बेटे. एग्जांपल 18, दिस इज आल्सो वन ऑफ द रिपीटेड क्वेश्चन. पढ़ो बेटे, कोई भी पढ़ लो बच्चे. सपोज दैट द रिलायबिलिटी ऑफ अ एचआईवी टेस्ट इज स्पेसिफाइड एज फॉलोस. Of people having HIV, 90% of the tests detect the disease, but 10% go undetected. Okay. Of people free of HIV, 99% of the tests are just HIV positive. Negative. अच्छा negative. पढ़ो. 1% are diagnosed as showing HIV positive. ठीक है. From a large population of which only 0.1% have HIV, 1% is selected at random, given the HIV test and the pathologist reports him or her as HIV positive. What is the probability that the person actually has HIV? समझ आया question? वही जो एक laboratory question किया ना, same question है बेटे. Person सफर कर रहे हैं डिजीज में, वो लेबोरेटरी में जा रहे हैं टेस्ट करने के लिए,
सो उसमें हेल्दी पर्सन और सफरर दोनों टेस्ट कर रहे हैं. सो उनका उन्होंने बोला 99% उन्हें सही रिजल्ट दिया था, ठीक है, लेकिन 1% फॉल्स पॉजिटिव दिया. वेरी क्लियर गिवन है यहाँ पे, ठीक है ना. हेल्दी पर्सन जा रहा टेस्ट करने के लिए, फाइन. सो नाउ टेल मी व्हाट इज ई वन, व्हाट इज ई टू, व्हाट इज ई. थोड़ा फास्ट बोलोगे, बुक में पढ़ोगे नहीं समझ आएगा. व्हाट इज ई वन? Person selected is actually having HIV and E2 person. Yes, exactly. Well done, bete. Well done. Very good. E1 person suffer. Exactly. Well done, bete. So person suffer HIV. Suffer HIV. And E2 person does not suffer HIV. Does not. Time running it. Does not suffer HIV. P1 क्या दे रखा है बेटे? कितने? 0.1% दे रखा बेटे, बोलो. हाँ बच्चे. यस मैम. यस. और PE2 1 माइनस करते हैं बेटे. PE2 1 माइनस करेंगे तो 99/1000 आ जाएगा, ठीक है. अब ये इवेंट क्या है बेटे? ये इवेंट क्या लिखोगे बेटे? रिजल्ट इज दैट HIV टेस्ट इज positive. Result is positive. Either suffer or does not suffer. So probability of E/E1. यही बात आपने समझना है बच्चे, और कुछ नहीं बेटे. वहां पे देखना. हाँ चलो, E/E1 बोलो बेटे. E/E1 90% बेटे. वहां पे ऊपर देखना. Of people having HIV, पहला sentence. 90% of the टेस्ट डिटेक्ट द डिजीज. बाकी 10% को उन्होंने डायग्नोस नहीं किया, लेकिन 90% उन्होंने सही किया था. 90/100. उसके बाद फ्री ऑफ HIV, उनका HIV नहीं था. डज नॉट सफर. 99% का उन्होंने सही रिजल्ट दिया, लेकिन 1% डायग्नोस किया फॉल्स पॉजिटिव. बेटे समझ आ रहा है बच्चे? हाँ ना बोले बेटे. Yes, यही आपको समझना है. उन्होंने बोला HIV टेस्ट तो पॉजिटिव आ चुका है, वो एक्चुअल सफरर से निकाल दो तो दैट इज E1/E. आपको ये करना है. चलो थैंक यू.